I look like a mara hua chuha right now, but anyway, who cares? So I have to get ready for a video call right now, and I'm planning to go for a soft Indian look, like not too much, bahut hi zyada tadkila bhadkila nahi, a very nice soft everyday sort of thing, which I think you guys can also do. So yeah, my makeup is all over right now, and the best part is ki main na abhi thode din pehle online makeup purchase karne wali thi, but I just randomly started cleaning my closet and usme mujhe itna sara new makeup mil gaya, mujhe kuch bhi mangwane ki zarurat nahi hai. Let me show you. This bag is full of all the products which I found out, and not only this, mere paas bahar bhi bahut sare products hai jo mujhe mil gaye. This is crazy. I mean, you just never know ki tumhare closet mein kya rakha hai. Cleaning is always a good option. You should consider that. Mujhe mera Rahul mil gaya hai. ठीक है, enough. Okay, so I'm going to be sanitizing my hands first before touching my face. I don't want any germs. Go away, germs. Go. Die. So now I'm gonna be applying primer. मेरे पास दो primers हैं. ये मुझे अभी मिला है अपने closet में से, and ये है जो मैं recently use कर रही हूँ. I will not be using this one because इसकी expiry इसी साल है, so I just want to finish it पहले. तो yeah, just few drops. I don't know, it just smells weird. It kind of smells like Fevicol, but isse finishing bahut achhi aati hai, and so it doesn't matter. It's okay. I'll do it for skin. Ye white वैसे लगता है, but ये easily dissolve हो जाता है skin में. So don't be scared, guys. It's okay. The reason of applying primer on your face before doing any sort of makeup is that it works as a bridge between your actual real skin and makeup. If you have porous skin, or even if you don't have porous skin, chances are ki jab hum makeup karte hain, it does get into your skin after some time. To wo skin mein dissolve na ho, isliye we apply primer. So that's the whole story of it. I will let it sit for like 1 or 2 minutes. So I'm going to be using this CC cream from Spawick in one light beige. I am not concealing or anything because I want to keep it super natural. So just 2 pumps. Khatam ho gaya kya? Almost 2 pumps. And yeah, that's it. Aram se Sonia, kya ho gaya? Pata pehle na mujhe makeup bilkul bhi nahi pasand hota tha. Like up until like 1 saal pehle tak bhi, and now I'm just loving doing it on my face, and at the same time I'm improving a bit as well. I know tum mujhse poochte rehte ho ki Sonia, what you do, and I keep making these kind of videos at the same time so that I can make you guys a part of my daily routine as well. And to be honest, now I kind of love doing my own makeup. वैसे भी मैं पहले भी किसी से नहीं करवाती थी, but anyway, you get the point what I'm saying, right? And I think that's called adulting. वैसे adulting नहीं, it's called becoming an adult and getting ugly at the same time. And now that I'm making videos so regularly on my channel, अब मुझे awkward भी नहीं लगता है. Just feels like I just have to record. Like I just have to press the record button and just sit and just chit chat with you guys. It feels so real. And अगर अभी भी like इन दिनों में भी when I'm posting regularly ना, if I feel a bit demotivated or something like that, I just read your comments. It's just out of the world. Like it's just not even one line comment. Like मुझे इतने बड़े paragraphs आते हैं. Like I don't know the level on which we guys are connecting with each other is insane, and I do nothing. I just sit here and just talk to you guys. It's just that, I mean, वो level नहीं, वो connection. हाँ, वो connection कितने other level का है. See, I'm so bad at it, but still, you guys are like so supportive, and that's the reason why I just want to keep doing it. Like it's so natural. Like मुझे ऐसे fake नहीं करना पड़ता. It's like I'm sitting with my family and friends. You get the point, right? गाइस, हम हमेशा नेक पे लगाना भूल जाते हैं. मैंने ऑलरेडी डॉट्स लगा रखे हैं. आई जस्ट हैव टू ब्लेंड इट. डू नॉट फॉरगेट द नेक. वो बहुत ही डिफरेंट कलर लगता है वरना. डू नॉट फॉरगेट द नेक. नेवर एवर फॉरगेट योर एक्सेस, बट नेवर योर नेक.
सो देयर वॉज दिस टेक्निक विच आई लर्न इन कॉलेज कि अगर आपको अपना फ्लॉलेस बेस बनाना है आई डोंट टच इट आफ्टर जस्ट अप्लाइंग एनी फाउंडेशन और सीसी क्रीम आई जस्ट लेट इट बी फॉर लाइक 5-10 मिनट्स या फिर जितना भी टाइम मुझे लग रहा है अपनी आईज करने में सो आई एम जस्ट गोना पाउडर माई आई एरिया एंड नॉट गोइंग टू टच माई फेस सो वो सेटल हो जाए और वो स्किन के टेक्स्चर से नेचुरल लगे यू नो सो आई एम जस्ट गोना पाउडर माई आईज If you guys have been following me from like starting se, like beech mein se bhi nahi, from starting se na, you guys are going to remember these brushes. These are so old. I still use those brushes. मुझे पता ही नहीं कि ब्रशेज़ में कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए आई डोंट हैव द प्रॉपर नॉलेज अबाउट इट मैंने बस रिसेंटली एक ये ब्रश परचेज किया था बिकॉज मुझे एक फाउंडेशन ब्रश चाहिए था तो अगर वेबसाइट पे फाउंडेशन ब्रश लिखा था तो मैंने फिर ये ले लिया आई मीन सो गाइज नाउ दैट आवर बेसिक फेस इज़ डन आई एम गोना मूव ऑन टू आई ब्राउज पहले मैंने बोली है ये बात कि अगर हम अपनी आईब्रोज कर रहे हैं तो हमें डार्कर ब्राउन आई शेडो यूज़ करना चाहिए बट रिसेंटली ओनली आई डोंट नो मेरे दिमाग में क्या आया मैंने ब्लैक आई शेडो यूज़ करना स्टार्ट किया अपनी आईब्रोज में एंड यू गाइज वेंट क्रेजी इन द कॉमेंट सेक्शन यू गाइज वर लाइक कि मेरी जो आईब्रोज है वो पहले इतनी फुलर नहीं लगती थी एंड नाउ दे आर लुकिंग अलॉट बेटर सो आई थिंक आई एम गोना डिच एवरीथिंग एवरी रूल इन दिस ब्यूटी इंडस्ट्री एंड आई एम गोना यूज ब्लैक आई shadow now so I have this palette from Miss Claire since the beginning of my channel so I'm going to be using this black eyeshadow right over here with this teeny tiny brush which came with the whole set मैंने इसे अभी निकाला can you imagine मैं पता नहीं कैसे brush के साथ अपनी eyebrows करती थी but anyway just take a little bit and just fill them that's it वैसे मुझे ज़्यादा फिल नहीं करनी पड़ती बिकॉज मेरी जो आईब्राउज है वो नेचुरली थिक है ओ एनीवे मैंने ना अभी एक रिसेंटली आईब्राउ ट्यूटोरियल पे भी वीडियो बनाई है सो यू कैन चेक देम आउट इफ़ यू वांट टू शेव योर ओन आईब्राउज एट होम आई थिंक दैट विल हेल्प यू टू गेट अ परफेक्ट शेप एट होम विदाउट एनी पेन होपफुली कैन यू सी द डिफरेंस ऑलरेडी Just few strokes and that's it. मतलब मैंने उसे दोबारा रिटच भी नहीं किया है पैलेट में एंड दैट इज सो नाइस ऑल्सो गाइज आई विल बी पुटिंग एवरी प्रोडक्ट्स लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स डाउन बिलो सो डोंट वरी एंड यू कैन चेक दैट आउट एंड इफ यू वॉन्ट टू परचेज दैम यू कैन इफ यू डोंट वॉन्ट टू इट्स टोटली अप टू यू देर इज नो प्रेशर व्हाटसो एवर एंड या आई गेस दिस लुक्स फाइन अ लिटिल बिट मोर दैट्स इट Looks fine. Now I'm moving on to eyes. I'm using this brush. मेरे पास कोई आई शेडो ब्रश नहीं है सो दिस इज़ द ब्रश विच आई थिंक यू यूज फॉर अप्लाइंग ब्लशेज बट एनी वे ओके सो आई थिंक आई एम गोइंग टू गो विद दिस ब्राउन कलर दिस वन ताकि थोड़ा सा अच्छा बेस बन जाए ऑन माई आईज एक वेरी नाइस नेचुरल थिंग ज़्यादा भी नहीं लगेगा You guys must be thinking she's crazy, like what kind of brush is she using? Call me crazy, but anyway, I love it. Little bit all over. Like I don't know, like ki crease pe karna hai, kaise karna hai, I just apply it all over. And bahut hi light. And The technique is just blend, blend and blend. Like तुम makeup को जितना अच्छा time दोगे blending में ना उतना ही वो natural and flawless लगता है That's the only technique you have to learn in makeup. तो फिर तुम जितना भी कुछ भी करोगे ना like basic to basic thing वो बहुत ही अच्छा लगने वाला है And people will be like कैसे किया तुमने बाहर से makeup करवाया है ना Then I'm going to add this warmer, like dark warmer shade. ये बहुत dark है but मैं बहुत tiny bit use करने वाली हूँ और उसको मैं थोड़ा यहाँ लगाऊँगी outer crease पे ताकि थोड़ी defined लगे eyes. So just outer पे not too much. Too much हो गया वो कोई नहीं we can always clean it up with tissue.
तो यूजली क्या होता है कि जब भी मैं थोड़ा सा आई शैडो लेती हूँ ना, तो मेरी लेफ्ट आई, लाइक आई स्टार्ट फ्रॉम ऑलवेज लेफ्ट आई, तो यहाँ पे ज़्यादा लग जाता है एंड जो बचा हुआ होता है तो राइट आई मेरी हमेशा परफेक्ट बनती है एंड लेफ्ट आई में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है, बट आई फिक्स डेट. इतना सारा मैंने ये निकाला आई शैडो. एनी वे, वी आर डन विद दिस. अब जो आईलिड है ना उसके ऊपर फाइनल टच, आई एम गोइंग टू बी यूजिंग दिस गोल्डन थिंग ताकि थोड़ा सा शिमर आए, बहुत ही थोड़ा. That's it. We're done. Not yet. क्या यूज करूँ मैं? फाइनली वो घड़ी आ गई है जिसका सबको इंतजार था. आई लाइनर, सोनिया आई लाइनर कैसे लगाती है? मैंने लाइक आई एम अ सेल्फ टॉट पर्सन इन एवरी थिंग, लाइक बी इट मेकअप, फैशन, करियर, एवरी थिंग. सो लाइनर इज नो बेसिक, नहीं लाइनर इज नो बिग डील. आई डोंट नो हाउ टू यूज वर्ड्स एनी मोर. आई ट्राई टू माई बेस्ट एबिलिटी कि तुम्हें समझ में आ जाए कि मैं आई लाइनर कैसे लगाती हूँ. सो आई हैव दिस स्मॉल मिरर, तो मैं वहीं देख के लगाने वाली हूँ, क्योंकि अगर मैंने यहाँ किया तो बहुत ही ज़्यादा सत्यानाश होने वाला है, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा ये पूरी वीडियो का. ऑल्सो आई एम गेटिंग लेट फॉर द वीडियो कॉल, तो जल्दी सोनिया. ओके, सो आई एम गोना स्टार्ट विद द विंग. जो ये आई लाइन ऊपर जा रही है ना, लाइक आई डोंट नो हाउ टू एक्सप्लेन दिस, ये ऐसे ऊपर जा रहा है एक लाइन, तो आई एम जस्ट गोना फॉलो दिस एंड आई एम जस्ट गोना ड्रॉ अ विंग लाइक दिस एंड देन फॉलोइंग द एंड आई एम गोना कनेक्ट इट टू माई आई. दैट्स इट. एंड नाउ यू जस्ट हैव टू फिल इट. पीपल विल बी लाइक क्या क्या, वट वॉज दिस, वट मैजिक. It takes time. Like I've been practicing eyeliner from like college days, and abhi bhi I sometimes mess up. Like it's no biggie. And I think jitne bhi bade beauty influencers hote honge na, they also mess up sometimes. I mean, bahut hi easily. Like eyeliner na daily kuch naya nikal kar aata. It's not like ki aaj perfect bana to kal bhi perfect banega. Tum ek ghante baad bhi perfect nahi bana sakte. Like mere saath to yahi hota. I don't know. That's it, we're done. Gonna do the same thing here. We're done. Even I'm surprised कि आज जल्दी कैसे हो गया. I was so scared and मेरे हाथ अभी भी थोड़े शिवर कर रहे हैं. अलग कैमरा पे आईलाइनर लगा रहे कैसे होगा, बट हो गया ये. नाउ वी गोना अप्लाई सम काजल एंड स्मज इट. काजल की आई हैव दिस वेरी कूल ट्रिक, आई विल शो यू. काजल. ओके, सो आई एम गोइंग टू बी यूजिंग दिस काजल फ्रॉम O3 प्लस. तो इसका बेस्ट पार्ट इज क्या कि इसके एक साइड काजल है, दूसरे साइड इज स्मजर. तो आई ऑलवेज अप्लाई काजल लाइक बहुत थोड़ा सा यहाँ पे एंड में, लाइक दैट्स इट, नॉट द फुल लाइन, जस्ट लिटिल बिट. एंड सेम थिंग हियर, ठीक है. एंड देन आई एम जस्ट गोना स्मज इट थ्रू द एंटायर लाइन. तो बहुत ही नेचुरल लगता है, ऐसा नहीं लगता कि ना कुछ लगा रखा है. इट लुक्स वे टू नेचुरल एंड अ बिट स्मोकी, नॉट टू स्मोकी, नेचुरल स्मोकी. लाइक वो ऐसा लगता है कि ना नेचुरल लैश लाइन है तुम्हारी, वो नकली नहीं लगता. सो दिस इज वन ट्रिक विच आईव बीन डूइंग एंड दिस इज समथिंग विच आईव डिस्कवर्ड बाय माई ओन सेल्फ. सो गुड जॉब सोनिया. एंड अगर नहीं स्मज हो रहा ढंग से तो यू कैन ऑलवेज यूज योर फिंगर. एंड वी डन विद द आईज. एंड नाउ आई एम गोइंग टू पाउडर माई फेस बिकॉज वो हमने नहीं किया था. बिहेव. नाउ आई एम जस्ट गोना पाउडर माई होल फेस बिकॉज सब कुछ सेट हो गया है. एंड बाद में पाउडर करने का फेस का ये भी एक पॉजिटिव फ़ायदा है कि जब आप आई शेडो या कुछ करते हो तो उसका जो फॉल आउट होता है वो भी यू कैन रिमूव बहुत आराम से, वेरी लाइटली. दैट्स इट. नेक्स्ट वी गोइंग टू अप्लाई ब्लश एंड आई नो यू गाइस आर वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. एवरीवन जस्ट लव्स द ब्लश आई यूज़ एंड वो अवेलेबल भी नहीं है ऑनलाइन.
I found the kajal which I was looking for, but anyway, mera kaam ho gaya. Okay, so this is the cheek tint which I've been using from so long. This is from Face Shop and the flavor is Orange Scene. So I'm just gonna apply few dots, that's it, and just gonna blend it. लोग मुझसे पूछते हैं कि आपकी जो ये वाली फिंगर है वो हमेशा पिगमेंटेड क्यों होती है, लाइक या तो उस पर कुछ ऑरेंज टेंट होता है या कुछ पिंक, मतलब कुछ होता है, लाइक वाई. सो इट्स बिकॉज आई अप्लाइड टेंट एंड आई लाइक अ स्टूपिड पर्सन समटाइम्स फॉरगेट टू वॉश माई हैंड्स बिफोर शूटिंग. सो या आई एम जस्ट गोना ब्लेंड इट विद द हेल्प ऑफ अ ब्रश. दैट्स इट. लास्ट थिंग, नॉट लास्ट थिंग, लास्ट सेकेंड थिंग, हाइलाइटर. I've been using this Sivana color shimmer bricks and इस पर ना highlighter, bronzer सब कुछ है, तो मैं ऐसे करती हूँ, मैं सब ले लेती हूँ and just highlight myself, become a glow baby. I love highlighter so much. बहुत ही कम, ताकि like day time में भी वो मतलब बंदा तुम्हें देख पाए सामने वाला. You just don't blind him. I mean that's the actual goal, you want to blind people, but anyway, itna bhi nahi. And I'm gonna apply here as well and gonna take some and apply here. Now it was not last second, iske baad ek aur step bhi hai, mascara. ये भी मुझे रिसेंटली मिला, ये मेरा गुम हो गया था एक साल से, मुझे फाइनली मिल गया है एंड आई वॉज सो हैप्पी एंड आई एम जस्ट यूजिंग इट इन एवरी वीडियो ऑफ माइन रिसेंटली. सो या दिस वन इज़ फ्रॉम एवॉन एक्चुअली. जस्ट गोना ओपन अप माई आई लैशेज एंड वॉट सोनिया एंड लिपस्टिक फाइनली. ये तो आई हैव मैनी मैनी शेड्स, आई एम कन्फ्यूज. प्लीज So I have finalized this lip shade. This one is from Maybelline New York Sensational Liquid Matte Lipstick Collection in the shade 8. 8 shade is Sensationally Me. So I'm just gonna apply it and we'll be ready. And we're done. Yep, I'm ready. Should I open my hair or not? I don't know. I mean, I need to comb them again because ये थोड़ा like humidity की वजह से weird हो जाते हैं मेरे बाल. But anyway, that is it. I'm ready. Not too much. Like बहुत ही simple था, just मैंने थोड़ी eyes को bold किया है, थोड़ी lipstick मैंने थोड़ी सी dark ली है. Like I'm a nude lipstick kind of person. Thank God मुझे word याद आ गया. Nude lipstick kind of person, but I think for these kind of occasions and you know थोड़ा Indian looks के साथ ऐसे lipsticks को हम wear कर सकते हैं, so it's definitely worth trying and investing in these. So yeah, let me know how was the makeup. I know you guys were asking from it from so long. मुझे comments आ रहे थे and अगर अब मैंने बना दिया तो please देख लेना यार. And if you enjoyed watching it, subscribe, because एक बार मेरे पर कमेंट आया था कि अगर लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो दे विल सब्सक्राइब, तो अगर आ गई तो कर दो. मैंने मेरा इंटीग्रेट कर दिया. एंड लाइक दिस वीडियो एंड आई विल सी इन माय नेक्स्ट वन. बाय. एंड गाइस, दिस टाइम आई वांट टू आस्क यू समथिंग. कैन यू प्लीज़ सजेस्ट मी अ वेरी गुड रिंग लाइट इन अ बजट सो दैट आई कैन इम्प्रूव मोर एंड और भी अच्छे से मैं वीडियोज़ बना पाऊँ आप लोगों के लिए. सो या प्लीज़ सजेस्ट मी वन एंड थैंक्स इन एडवांस एंड आई लव यू.